आज हम बनाएंगे टमाटर की तीखी चटनी। इसके लिए एक टमाटर कट करके ले लिया हमने, 5 हरी मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हैं स्वाद के अनुसार, 5 लहसुन की कलियाँ, थोड़े से प्याज कटे हुए और धनिया पत्ती। इसमें हम स्वाद अनुसार हम नमक ऐड करेंगे और सबको एक साथ मिक्सी जार में दरदरा पीस लेंगे। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अब इसे हम एक बाउल में शिफ्ट कर लेते हैं और इसमें थोड़ा सा हम नींबू का रस निचोड़ेंगे और थोड़ा सा अब इसमें हम सरसों का तेल ऐड करेंगे। तेल का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है, तो इसलिए आप भी ज़रूर इस्तेमाल करें इसे। अब इसे हम मिला लेते हैं और ये चटनी बन के तैयार हो गई। आप भी ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा आपको ये वीडियो कैसे